بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم عثمان بن عفان was asked, Ya Uthman, whenever Paradise and Hell were described to you, we never saw any signs of you being affected by that or touched by that. But whenever the grave is mentioned, you will start crying. Why is it? So Uthman ibn Affan said to them, Al-Qabru awwalu manazil al-akhirah. The grave is the first stage of the akhirah. Is the first stage in the second life. So if it is easy, then what comes after it will be easier. But if it is difficult, then what is coming will be worse. So it is the critical point. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله تعالى نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے تو اس کے بھیجنے کا ایک خاص مقصد ہے. اس مقصد کو پورا کرنا ہر انسان کے ذمے لازم اور فرض ہے. جو اس مقصد کو پورا کر لیں اللہ کے ہاں وہ لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں, اور جو اس مقصد کو پورا نہ کر سکے اللہ کے ہاں وہ ناکام اور نامراد لکھے جاتے ہیں. ہم میں سے ہر شخص اس بات سے بخوبی واقف ہے اور ہر شخص کو اس بات کا یقین ہے کہ ہم یہاں رہنے کے لیے نہیں آئے. ہم میں سے ہر کسی نے یہاں سے جانا ہے. کچھ ایسے ہیں جو جا چکے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو جانے والے ہیں. یہاں رہنے کے لیے آج تک کوئی نہیں آیا. اگر اس دنیا میں رہنے کی مستقل طور پہ پرماننٹ کسی کو رہنے کی اگر اجازت ہوتی, اگر کسی نے ہمیشہ رہنا ہوتا تو وہ ایک ہی ہستی ہو سکتی ہے, اور وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نبیوں کے امام, نبیوں کے سردار. نبی جب اس دنیا میں باقی نہیں رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دنیا میں باقی کوئی بھی نہیں رہ سکتا. اس لیے اللہ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے بھی کسی انسان کو اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رکھا. کیا آپ اگر اس دنیا سے چلے گئے تو یہ مکے والے جو آپ کا مذاق اڑاتے ہیں اور آپ کی بات ماننے کو تیار نہیں, کیا یہ ہمیشہ رہیں گے؟
ये भी अल्लाह के पास जाने वाले हैं, फिर अल्लाह के यहां फैसले होंगे कौन सच्चा है कौन झूठा। अलगरज हम यहां रहने के लिए नहीं आए, लेकिन अफसोस इस बात पे है कि शैतान ने हमारे जहनों में ये बात अच्छी तरह बिठा दी है कि हम हमेशा यहां रहेंगे, और इसी बात को सामने रख के फिर हम अपनी प्लानिंग करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे सहाबा इकराम रिजवानुल्लाही अलैहि मजमाइन की के सामने उनकी मजलिस में अपने हाथ में आपने जो एक लकड़ी छोटी सी लाठी पकड़ी हुई थी उसके साथ आपने जमीन के ऊपर इस तरह गोल दायरा दो गोल सर्कल एक बनाया और फिर उसके दरमियान में एक लकीर खींची जो उस सर्कल से उस दायरे से बाहर जा रही थी। ये नक्शा बना के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से कहा कि ये लकीर जहां से शुरू होती है ये इंसान है, जो इसके इर्द गिर्द दायरा है ये मौत है, और ये लकीर जो सर्कल से इस दायरे से बाहर जा रही है ये इंसान की डिजायर, उसकी शहवात, उसकी तमन्नाएं, उसकी आरजुएं, उसकी प्लानिंग है। यानी इंसान को हर वक्त मौत ने घेरा हुआ है, लेकिन उसके जो प्लानिंग, उसके जो मंसूबे और उसकी जो तमन्नाएं जो हैं, वो उस दायरे से बहुत पीछे की, मंसूबे 100-100 साल के और उम्र शायद 30 साल भी नसीब ना हो। इंसान को इस दुनिया में रहते हुए इस बात का दर हकीकत यकीन करना चाहिए कि हम यहां रहने के लिए नहीं आए। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उनसे एक मौके पे फरमाया था, कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीबुन अव आबिरु सबील, ए इब्ने उमर इस दुनिया में इस तरह जिंदगी गुजारो जिस तरह तुम एक अजनबी और स्ट्रेंजर हो। जब एक अजनबी शख्स किसी नए इलाके में जाता है तो वहां जाके वो मकान नहीं खरीद लेता, कोई सफर करके कहीं जाए। आपकी मिसाल के तौर पे रहायश इस शहर में है, आप लंदन बर्मिंघम किसी और शहर में जाएंगे अपने काम के लिए जाएंगे, एक दो रातें अगर ठहरनी पड़े ठहर के आप वापस अपने घर को वापस लौटेंगे। लेकिन क्या कभी किसी ने किया है कि जी एक दो घंटे का काम लंदन में हो तो जाने से पहले सोचे कि वहां जाके मैं एक मकान खरीद लूं क्योंकि मैंने दो घंटे वहां ठहरना? नहीं, कोई दुनिया का अकलमंद इंसान ऐसे नहीं करता। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं दुनिया में इस तरह जिंदगी गुजारो जिस तरह एक अजनबी और एक मुसाफिर है। मुसाफिर जब सफर करता है कहीं जाता है तो अपने एक मकसद के लिए जाता है, जब मकसद पूरा होता है वापस अपने घर को आ जाता है। आपने फरमाया इस अंदाज से जिंदगी गुजारो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस नसीहत को अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने इतने अच्छे अंदाज से समझा कि उस हदीस को सामने रख के फिर जिस किसी को हदीस ये बताया करते थे साथ ही कहा करते थे कि इदा असबहता फला तंतज़िर अल-मसा व इदा अमसैता फला तंतज़िर अस-सबाह। इस हदीस का मतलब असल में ये है कि अगर आपकी जिंदगी में एक सुबह आ गई है तो फिर शाम का इंतजार ना करो कि मैं शाम तक जिंदा रहूंगा, और अगर जिंदगी में एक शाम आ गई है तो फिर उस शाम के आने के बाद सुबह का इंतजार ना करो कि सुबह भी मेरी जिंदगी में आएगी। उद्द नफ्सक मिन अहलिल कुबूर, हर वक्त अपने आप को यूं समझो कि चंद घंटों के बाद मैं भी मट्टी के उस ढेर के नीचे होऊंगा जहां और हजारों लोग पड़े। अपने आप को कब्र वालों में समझा करो, दुनिया वालों में ना समझा करो, इसलिए कि इस जमीन के नीचे, इस जमीन के नीचे जो एक जहान आबाद है उससे मैं और आप वाकिफ नहीं, सिर्फ उस हद तक जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया। क्या हमें इस बात का यकीन है कि नहीं कि इस जमीन के नीचे जो लोग हैं वो उनकी तादाद इस जमीन के ऊपर रहने वाले लोगों से कहीं ज्यादा है, बहुत ज्यादा तादाद जो जमीन के नीचे रहने वाले हैं, जो जमीन के नीचे हैं, एक और जहान वहां आबाद, हर किसी को वहां अपनी पड़ी हुई है, हर किसी को अपना ही अपना अपने आमाल का सामना करना पड़ रहा है। यहां है कि हम एक दूसरे की मदद के लिए पहुंच जाते हैं, कोई परेशानी, कोई तकलीफ, कोई मुसीबत में हो तो उसकी हेल्प करने को तैयार होते हैं,
कोई हमें दिलासा देता है, कोई तसल्ली देता है, कोई